ठंडी जा रही। खाले क्या होता है? तरबूज खाता मत खा तो तरबूज लेकर रखा है। आ रही भाई साहब। पहले सुनो क्या आए थे ना, बाहर खाने जाएंगे बोला तो आओ जाएंगे वही मंगा लो पैसे नहीं घर में बना रहे खाना। आता अंडा में अकेले देना ये हाँ